So if it is your car, please remove it immediately. Jazakallah khair. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد گزشتہ درس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ اور آپ کی سیرت طیبہ سے جن چیزوں کا ذکر ہوا تھا ان میں سے خاص طور پہ شیب ابی طالب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو وقت گزرا وہاں سے لے کے اسراء اور معراج کے واقعے تک کا ذکر کیا گیا تھا اور جس طرح ذکر کیا جا چکا ہے کہ اکثر اور بیشتر روایات یہ ظاہر کرتی ہیں یا ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ معراج کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 10ویں سال ہوا تھا اگرچہ اس کو حتمی طور پہ یا 100% یقینی نہیں کہا جا سکتا کیونکہ مورخین کا اس کے بارے میں شدید اختلاف ہے لیکن اغلب یا کثیر روایات اسی بات کی دلالت کرتی ہیں کہ معراج کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملنے کے 10 سال بعد ہوا تھا اور جیسے یہ بھی ذکر کیا جا چکا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ میں جہاں اپنی دعوت لوگوں کے سامنے پیش کرتے اور مکہ سے باہر طائف میں بھی آپ گئے وہاں بھی جا کے آپ نے لوگوں کو اسلام کی دعوت دی خاص طور پہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ٹارگٹ وہ لوگ ہوتے تھے جو حج کے دنوں میں مکہ مکرمہ میں آیا کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منا میں لوگوں کے جہاں خیمے لگے ہوتے مختلف خیموں میں جاتے اور جا کر ان سے گفتگو کرتے اور ان کو دعوت پیش کرتے اگرچہ اس موقع پہ ابو لہب جیسے شیطان ساتھ کھڑے ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا رد بھی کیا کرتے تھے اور لوگوں کو خبردار بھی کیا کرتے تھے لیکن اس کے باوجود اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیم کو اور اپنی دعوت کو جاری رکھا اسی دعوت کا نتیجہ تھا کہ 10 نبوت کے 10ویں سال جو حج کا موقع آیا اس موقع پہ جہاں اور بہت سے لوگ وہاں میدان منا میں اکٹھے تھے اپنے خیموں میں وہاں یثرب جس کو بعد میں مدینہ منورہ کا نام دیا گیا اس کو اس وقت یثرب کہا جاتا تھا یثرب کے کچھ لوگ بھی وہاں موجود تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں ان لوگوں کے سامنے اپنی دعوت پیش کی تو ان لوگوں کو احساس ہوا اور ان کو ایک قسم کا یقین ہونے لگا کہ واقعتاً بات درست معلوم ہوتی ہے اور لگتا ہے کہ آپ واقعتاً اللہ کے پیغمبر ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ تھی کہ یثرب میں رہنے والے جو مشرکین تھے وہاں ان مشرکین کے ساتھ یہودی لوگ بھی رہتے تھے اور اکثر ان یہود اور مشرکین کے درمیان اختلافات اور لڑائیاں جھگڑے ہوا کرتے تھے اور جب کبھی یہود کو شکست ہو جاتی یا ان کو مار پڑتی تو وہ کہتے کہ ہم عنقریب انتظار کر رہے ہیں ایسے پیغمبر کے آنے کا جو آئیں گے اور ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں سے ہوں گے اور وہ ہمارے پیغمبر ہوں گے اور وہ ہمیں تمہاری مصیبتوں سے اور تمہارے عذاب سے اور تمہاری تکلیفوں سے نجات دلانے کے لیے آئیں گے ہم اس پیغمبر کے ساتھ مل کے
فتح حاصل کریں گے اور تمہیں شکست دیں گے. اور اللہ نے قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا ہے سورہ البقرہ میں, وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے مدینہ منورہ کے یثرب کے یہود مشرکین کو کہا کرتے تھے کہ وہ پیغمبر آنے والے ہیں, وہ آئیں گے, ہم ان کا ساتھ دیں گے, ہم مل کے تمہارے خلاف لڑیں گے اور تمہیں شکست دیں گے. فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ, جب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے تو جانتے ہوئے سمجھتے ہوئے سب کچھ علم رکھتے ہوئے اس کے باوجود ان لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی رسول ماننے سے انکار کر دیا. تو چونکہ یثرب کے رہنے والے لوگ یہودیوں کے ساتھ رہتے تھے اور انہوں نے کئی مرتبہ یہودیوں سے یہ بات سنی تھی کہ ایک پیغمبر آنے والے ہیں, تو جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات مکہ مکرمہ میں حج کے موقع پہ منا کے میدان میں ہو گئی تو ان لوگوں کو احساس ہوا کہ یہ واقعتاً لگتا ہے وہی پیغمبر ہیں جن کے بارے میں یہود ہمیں خبردار کرتے تھے اور ہمیں ایک قسم کی دھمکی دیا کرتے تھے, تو کیوں نہ ہو کہ یہودیوں تک یہ بات پہنچنے سے پہلے ہم اس پیغمبر کا ساتھ دیں اور ساتھ مل جائیں تاکہ ہمارا پلڑا بھاری ہو جائے. اور ویسے بھی توحید کی دعوت, اللہ رب العالمین کی توحید کی دعوت ایک خالص اور سچی دعوت ہے, ان لوگوں کے دلوں کو لگی. تو یثرب سے آئے ہوئے لوگوں میں سے 6 لوگوں نے اس موقع پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اسلام قبول کر لیا, اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اب تم نے جب اپنے علاقے میں واپس جانا ہے وہاں جا کے جس طرح بھی مناسب ہو اچھے انداز سے اس پیغام کو آگے پہنچانا اور اس کی دعوت اور اس کی تبلیغ کا آغاز کر دینا. چنانچہ وہ لوگ گئے, اور آئندہ سال یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کے 11 سال وہاں سے یثرب سے پھر حج کے موقع پہ بہت سے لوگ آئے. اب اس موقع پہ جو لوگ آئے ان میں سے کچھ وہ تھے کہ جو اسلام قبول کرنے کے لیے تیار تھے اور ان کو صرف انتظار تھا اس بات کا کہ ہماری فیس ٹو فیس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہو جائے. جو پچھلے سال 6 لوگ یثرب میں گئے تھے انہوں نے چونکہ دعوت کا آغاز کیا اور خفیہ دعوت آہستہ آہستہ جیسے بھی وہ کرتے رہے انہوں نے کچھ لوگوں کو اپنے ساتھ شامل کیا, تو آئندہ سال نبوت کے 11 سال حج کے موقع پہ مکہ مکرمہ میں وہ لوگ آئے, اور یہ ٹوٹل پچھلے سال کے 6 لوگ اور آئندہ نبوت کے 11 سال مزید 7 لوگ, ٹوٹل یہ 13 لوگ بنتے ہیں. لیکن ان میں سے ایک شخص جن کا نام جابر بن عبداللہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو کہ پچھلے سال آئے تھے, وہ اگلے سال نہ آ سکے. تو گویا کہ پچھلے سال کے 6 لوگوں میں سے 5 اور 7 نئے لوگ, یہ ٹوٹل وہاں آئے, ٹوٹل 12 لوگ تھے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے کے لیے اور حج کے موقع پہ وہاں آئے, تشریف لائے, اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی ملاقات ہوئی اور انہوں نے کلمہ پڑھا, مسلمان ہو گئے, انہوں نے اسلام قبول کر لیا. اور یہ آپ سے ملاقات ان کی ہوئی عقبہ کے پاس. عقبہ عربی زبان میں گھاٹی کو کہتے ہیں. یہ ملاقات ہوئی اس جگہ پہ جہاں مکہ مکرمہ سے نکل کے منا کی طرف جاتے ہیں, تو ایک سائڈ پہ گھاٹی آتی ہے جہاں سے یعنی تنگ رستہ, دو پہاڑوں کے درمیان ایک تنگ رستہ آتا ہے جہاں سے لوگ گزر کر جاتے تھے. اور چونکہ جیسا کہ ہم ابھی بھی جانتے ہیں کہ منا میں لوگوں کا قیام ہوتا ہے اور خاص طور پہ عرفات سے آنے کے بعد حج کے دنوں میں, تو رات لوگ منا میں گزارتے ہیں, تو اس گھاٹی کے پاس چونکہ لوگ اکٹھے نہیں ہوتے تھے تو خفیہ طور پہ ان لوگوں نے یہ پلان بنایا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم وہاں اس گھاٹی کے پاس ملاقات کریں گے. تو اس موقع پہ اس جگہ پہ جو ملاقات ہوئی اور وہاں انہوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی, اسلام قبول کیا, تو اس کو اس لیے بیعت عقبہ کہتے ہیں, عقبہ کی بیعت. اور یہ پہلی بیعت تھی جس میں 12 لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی اور انہوں نے اقرار کیا. اور بیعت کس چیز کی تھی؟ صحیح بخاری میں روایت موجود ہے ان 12 میں سے ایک شخص حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ, جو کہ یثرب سے آئے تھے, وہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب ملاقات کی
तो आपने फरमाया तआलू अला अय्युबायउनी तआलू बायउनी अला अल्ला तुशरिकु बिल्लाहि शैआ। आपने फरमाया आओ वादा करो, मेरे साथ बैत करो कि तुम अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराओगे, तुम चोरी नहीं करोगे, तुम ज़िना नहीं करोगे, तुम किसी को कत्ल नहीं करोगे, तुम किसी पे बहतान इल्ज़ाम तराशी नहीं करोगे और कोई मासियत बुराई का काम नहीं करोगे। इन कलेमात और इन बातों पे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन 12 सहाबा किराम ने मुलाकात की, इन्होंने बैत की। इस बैत के बाद चूँकि इन लोगों को मज़ीद तालीम की ज़रूरत थी और मदीना मुनव्वरा में दावत का आगाज़ करने की और उसको आगे फैलाने की मज़ीद ज़रूरत थी, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का मुकर्रमा के रहने वाले मुसलमानों में से एक शख्स का इंतखाब किया जिसको सफ़ीरुल इस्लाम यानी इस्लाम का सफ़ीर और नुमाइंदा कहा जाता है। और ये वो शख्स था कि जिसकी ज़िंदगी नहायत खुश ज़िंदगी थी इस्लाम कबूल करने से पहले, और इनका नाम है मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु, जिनको मक्के का शहजादा भी कहा जाता था कि मक्के अरब की कीमती तरीन खुशबू ये लगाते थे और रेशमी लिबास पहना करते थे, लेकिन इस्लाम कबूल करने के बाद अपने ही रिश्तेदार चूंकि दुश्मन बन गए और सारी दौलत से सारे माल से वो महरूम कर दिए गए। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में उनका जज्बा इताअत और इस्लाम के लिए उनकी कुर्बानी आपके सामने थी, तो अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु को मुंतखब किया कि आप इन लोगों के साथ मदीना मुनव्वरा जाएं और वहां जाके इस्लाम की तबलीग का आगाज करें और लोगों को दावत दें। चुनाचे इन 12 सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन के साथ हज़रत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु वहां गए, और सीरत की किताबों में मौजूद है कि हज़रत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु जहाँ शक्ल व सूरत के खूबसूरत थे, वहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको आवाज़ भी अच्छी दी थी, कुरान मजीद की तिलावत बहुत अच्छी करते थे, लोगों को कुरान सिखाया करते थे, और इस वजह से इनको मुकरे कहा जाता था। मुकरे अरबी ज़ुबान में आज भी ये लफ्ज़ इस्तेमाल होता है जिसको हम अपनी ज़ुबान में कारी साहब कहते हैं, यानी मदीना के लोग, वो लोग जो हज़रत मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु के साथ थे और जो उनकी दावत में मुसलमान होते, वो उनको कारी साहब या मुकरे कह के पुकारा करते थे, और ये उनका लक़ब मारूफ हो गया था। और मुसअब बिन उमैर रदियल्लाहु ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा में जब गए तो वो 12 सहाबा किराम जिन्होंने बैत अकबा की थी जो उसमें मौजूद थे, उनमें एक सहाबी रसूल हज़रत असद बिन ज़ुरारा रदियल्लाहु ताला अन्हु थे, तो मुसअब बिन उमैर असद बिन ज़ुरारा के घर ठहरे, उनके साथ रहते, उनके घर में रहते और इकट्ठे ही दोनों दावत लोगों को दिया करते थे। अब चूंकि आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने दावत का आगाज कर दिया था, मदीने में बात निकलना शुरू हो गई, चुनाचे कुछ लोगों को यह खटका हुआ और उन्होंने इससे पहले सुन भी रखा था कि मक्का में एक शख्स है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अपनी नबूवत का ऐलान करते हैं और लोग उनकी तरफ खींचे आते हैं और उनकी दावत को कबूल करते हैं। चुनाचे जब मदीने में ये बात निकलनी शुरू हुई तो बहुत सी साजिशें भी वहाँ जन्म लेने लगीं, कुछ लोगों ने वहाँ भी उस तरह रिएक्शन ज़ाहिर किया, रद्द अमल ज़ाहिर किया जिस तरह मक्का के लोग करते थे कि इस दावत को रोकने की कोशिश की जाए। उनमें से एक वाकया जो काबिल ज़िक्र है वो ये कि उसैद बिन हुदैर और साद बिन मुआज, ये दो शख्स थे जिनकी आपस में बहुत गहरी दोस्ती थी और इकट्ठा इनका उठना बैठना, आपस में सलाह मशवरे करने, और ख़ास तौर पे साद बिन मुआज जो हैं वो अपने इलाके अपने ट्राइब और अपने कबीले के एक सरदार भी माने जाते थे। साद बिन मुआज असद बिन ज़ुरारा जिनके पास मुसअब बिन उमैर ठहरे हुए थे उनके खालाजाद भाई थे। अब साद बिन मुआज को ये तकलीफ तो थी कि असद बिन ज़ुरारा और उनके साथ मक्के से आया हुआ मुसअब बिन उमैर ये दोनों मिलके दावत दे रहे हैं, किस तरह इनको रोका जाए, लेकिन उनको साथ रिश्तेदारी का एक खतरा भी था कि मेरी खाला का बेटा है, मैं कैसे उसको रोकूं। चुनाचे उन्होंने आपस में मशवरा किया तो उसैद बिन हुदैर को साद बिन मुआज ने कहा कि तुम जाओ,
जाके असद बिन जुरारा को, उसको और मूसा बिन उमैर, इनको रोको और उनसे कहो कि तुम वो काम ना करो जो मक्के में तुम करते आए हो, अपनी दावत छोड़ दो, ये तरीका दुरुस्त नहीं है, इसे बाज रहो, वरना हम भी तुम्हारे मुखालिफ हो जाएंगे, मदीने के और लोग भी तुम्हारे मुखालिफ हो जाएंगे, तुम्हारी जान को खतरा होगा, हालात खराब होंगे, पहले ही हमारी दुश्मनियां खत्म नहीं होती, लिहाजा छोड़ दो इस बात। चुनाचे उसैद बिन हुदैर कहते हैं ठीक है मैं जाता हूं, जाके इनसे बात करता हूं। उसैद बिन हुदैर गए और जाके इन दोनों के पास, ये दोनों इकट्ठे बैठे हुए थे, मूसा बिन उमैर और असद बिन ज़ुरारा रदियल्लाहु अन्हुमा, जाके पहले तो उनको बुरा भला कहा और फिर जब वही पैगाम जो साद बिन मुआज ने उनको दिया था कि भाई तुम ये काम छोड़ दो, दावत ना दो, ये और वो, तो ये बात सुन के उनके आने से पहले, उसैद बिन हुदैर के आने से पहले ही असद बिन ज़ुरारा ने हज़रत मूसा बिन उमैर से कह दिया कि अभी एक शख्स आ रहा है हमारी तरफ जिसकी मदीने में एक बात मानी जाती है, तो हमने कोशिश करनी है कि इसको अपनी तरफ मायल करें और अपनी दावत इसको पेश करें। चुनाचे उसैद बिन हुदैर ने जब अपनी गुफ्तगू कर ली तो असद बिन ज़ुरारा तो खामोश रहे, क्योंकि उनके उस्ताद थे मूसा बिन उमैर, उन्होंने कहा, मूसा बिन उमैर की तरफ इशारा किया कि आप गुफ्तगू करें। मूसा बिन उमैर रदी अल्लाह तआला निहायत अच्छे अखलाक के साथ नरम लहजे से उनसे कहा कि आपने तो जो बात करनी थी कर ली है, क्या आप कुछ वक्त के लिए हमारे पास बैठते नहीं, हमारी बात सुन तो लें, हम क्या करते हैं और क्या हम क्या दावत देते हैं, अगर आपको बात अच्छी लगे तो ठीक है, ना अच्छी लगे तो जैसे आपने कहा हम वैसे करने को तैयार, हम अपनी बात छोड़ देंगे। उसको ये बात उसने कहा, जी बड़ी इंसाफ की बात कही है, चलें ठीक है बैठ के सुनते हैं। जब वो बैठ गए और मूसा बिन उमैर रदी अल्लाह तआला उन्होंने अल्लाह जलालुल इकराम के कलाम की तिलावत की, कुरान मजीद की तिलावत की और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें बतलाईं कि आप किस बात की दावत देते हैं, उसैद बिन हुदैर का वहीं दिल फिर गया, पूछने लगे कि तुम जब कोई शख्स तुम्हारे दीन में आना चाहे तो क्या करते हो, कैसे अपने दीन में दाखिल करते। उन्होंने कहा उसका तरीका यह है कि गुसल करो, अपने कपड़े पाक करो, बदन पाक करो और आओ कलमा पढ़ो, मुसलमान हो जाओ। उन्होंने कहा ठीक है। वो वहां से उठे और बजाय साद बिन मुआज के पास जाने के अपने घर से गए, गुसल करके वापस आए, आके कलमा पढ़ा, मुसलमान हो गए। उसके बाद अपना नेजा उठाया तो गए अपने दोस्त साद बिन मुआज की तरफ। साद बिन मुआज ने दूर से ही पहचान लिया और अपने साथ जो और साथी बैठे हुए थे कहने लगे, अल्लाह की कसम मुझे लगता है कि उसैद जो चेहरा लेके गया था वो चेहरा लेके नहीं आ रहा, अब उसका चेहरा मुझे बदला हुआ लगता है। चुनाचे वो आए और आके उन्होंने पूछा, हां भी उसैद सुनाओ क्या हुआ। कहने लगे, बस मैं कुछ नहीं कहता, आप खुद जाकर उनसे बात कर ले। कहा अजीब बात है, हमने भेजा था आपको एक काम के लिए और आप ये कह रहे हो। कहा जी आप जाइए। और उसैद बिन हुदैर ने वहां से आने से पहले उन लोगों से कह दिया था कि मैं अभी जा रहा हूं और हो सकता है के करीब ही वक्त में तुम्हारे पास एक शख्स आए, अल्लाह की कसम उसके पीछे उसकी पूरी कौम है, अगर तुमने उसको मनवा लिया तो मामला बड़ा सीधा हो जाएगा। चुनाचे इन दोनों सहाबाए कराम को, असद बिन ज़ुरारा और मूसा बिन उमैर रदी अल्लाह अन्हुमा, दोनों को इंतजार भी था कि कौन है वो शख्स जो आए हमारे पास। चुनाचे जब उसैद बिन हुदैर ने जाके ये बतलाया कि जी मैं कुछ नहीं कहता, खुद जाके बात कर लो, साद बिन मुआद वहां से गुस्से से उठे, ठीक है मैंने तो तुम पे एतमाद किया था जाके बात करोगे और तुम ये बात बिगाड़ के आ गए हो, लगता है चले मैं खुद जाके बात करता हूं। साद बिन मुआज गए और बड़े गुस्से में जाके असद बिन ज़ुरारा से कहने लगे, असद बिन ज़ुरारा, असद तू जानता है तू मेरी खाला का बेटा है, मैं नहीं चाहता कि हमारी रिश्तेदारी आपस में टूटे और ये इख्तलाफ बढ़े और लड़ाइयां झगड़े हों और ये सारा कुछ हो, और तुम्हें पता है हम किन मुसीबतों से गुजर रहे हैं, कबीलों की आपस में लड़ाइयां झगड़े इख्तलाफात, तो तुम ये काम छोड़ दो, ये दावत छोड़ दो, इससे बहुत ज्यादा इख्तलाफ पैदा होगा, मक्के के हालात तुम जानते हो वहां क्या कुछ हो रहा है, इस तरह की कुछ और बातें उन्होंने की। तो हजरत मूसा बिन उमैर रदी अल्लाह तआला ने वही कहा जो उसैद बिन हुदैर से कहा था कि ठीक है आपने बात कर ली है, ठीक है आप बैठिए जरा हमारी बात सुन ले, अगर हमारी बात आपको अच्छी लगे तो ठीक है, नहीं तो जैसे आप कहते हैं हम करने को तैयार, हम अपनी बात छोड़ देंगे। उन्होंने कहा जी बड़ी इंसाफ की बात की, ठीक है बैठ जाते हैं। चुनाचे साद बिन मुआज भी वहां बैठ गए, वहां बैठे तो मूसा बिन उमैर रदी अल्लाह तआला उन्होंने कुरान मजीद की तिलावत की, उनको कुरान सुनाया, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें बतलाईं, साद बिन मुआज का दिल नरम हुआ,
उन्होंने भी वही सवाल किया जो उसैद बिन हुदैर ने कहा था कि कोई शख्स अगर तुम्हारे दीन में आना चाहे तो तुम क्या करते हो। उन्होंने कहा जी गुसल करें, बदन पाक करें, कपड़े पाक करें, कलमा पढ़ें, मुसलमान हो जाएं। उन्होंने कहा ठीक है। उन्होंने भी कलमा पढ़ा, वो भी मुसलमान हो गए। अब साद बिन मुआद रदी अल्लाह तआला अन्हु और उसैद बिन हुदैर रदी अल्लाह तआला अन्हु दोनों इस्लाम कबूल कर चुके हैं और मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह तआला अन्हु की काविश से, इनकी कोशिश से, और असद बिन ज़ुरारा रदी अल्लाह तआला अन्हु की कोशिश से। अब साद बिन मुआद चूंकि अपनी कौम के बड़े भी थे, वापस अपने कबीले में गए, अपनी बरादरी को इकट्ठा किया, कहने लगे लोगों मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है। कहने लगा जी आप हमारे सरदार हैं, आप जो कहें हम मानने को तैयार हैं, हम आपके हुक्म पे अपनी जाने निछावर करने को तैयार हैं, ये और वो, आप जैसा कोई हमें कोई और सरदार मिले। जब उन्होंने ऐसी बातें कहीं तो उन्होंने कहा अल्लाह की कसम मैं तुम्हें एक ऐसी खैर और भलाई की बात बतलाता हूँ कि इससे अच्छी बात आज तक किसी ने कही नहीं, और वो ये है कि तुम सारे के सारे लोग मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर मान लो और वो जो दावत देते हैं उस दावत को कबूल कर लो। और वो लोग चूंकि अपने बड़ों की बातें मानने वाले थे, उनमें ये सरदारी वाला और ये बड़ों की बात मानने वाला तो सिलसिला आम था। उन्होंने कहा ठीक है हम सारे के सारे मानते हैं। चुनाचे उनकी पूरी बरादरी और पूरे खानदान के लोग सारे के सारे अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हो गए। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी, ये लोग मुसलमान हुए और उनके साथ एक ही साल में जो कि नबूवत के 11वें साल 12 लोग मुसलमान थे और जाबिर बिन अब्दुल्ला समेत 13 लोग मुसलमान थे। आइंदा हज के मौसम तक तकरीबन 73 लोग 73 मुसलमान हो चुके थे और ये मदीना मुनव्वरा में एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। दूसरी तरफ मक्का मुकर्रमा के हालात क्या है कि 13 सालों में तकरीबन 85 के करीब मुसलमान हुए हैं और इधर एक साल में 73 मुसलमान हो गए, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी। और इससे यह भी अंदाजा होता है मक्का के लोगों का और मदीना के लोगों का, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी अहादीस भी ये बतलाती हैं कि मदीना के लोग नरम दिल हैं और वो बात कबूल करने वाले। चुनाचे जब नबूवत का 12वां साल हुआ तो चूंकि हर साल मुख्तलिफ इलाकों से लोग हज के लिए जाया करते थे, यसरब के लोग जब वहां से जाने लगे मक्का मुकर्रमा की तरफ तो ये 73 के 73 लोग ये भी मुशरिकीन के साथ ही शामिल होके, इन्होंने अपना इस्लाम जाहिर नहीं किया था, खुफिया तौर पे दावत तो देते थे लेकिन ये जाहिर नहीं किया कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना नबी मान चुके हैं और इस्लाम कबूल कर चुके हैं। ये उन मुशरिकीन के साथ अपने अपने कबीलों में और अपने अपने ग्रुपों में वो वहां इकट्ठे हुए और मक्का मुकर्रमा की तरफ रवाना हो गए। हज के मौसम में वहां पहुंचे, चूंकि मुसअब बिन उमैर रदी अल्लाह तआला अन्हु पहले ही इन लोगों की कुछ तरबियत कर चुके थे और उनको मक्के के हालात के बारे में मजीद बतला चुके थे क्योंकि खुद भी मक्का मुकर्रमा से गए हुए थे। इन लोगों को अंदाज़ा था कि वहाँ क्या मुश्किलात हैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और ये लोग आपस में ये मशवरा भी कर चुके थे कि अगर मामला ये है और मक्के वाले इतना सख्त रद्द अमल कर रहे हैं, हमारे मुसलमान भाइयों को सताते हैं और ख़ुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें देते हैं, तो क्यों ना हो कि हम अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मुलाकात करें तो आपसे ये रिक्वेस्ट करें कि आप मक्का मुकर्रमा को छोड़ें और हमारे पास आ जाएं। ये लोग पहले से ही आपस में ये मशवरा करके यहाँ से रवाना हुए थे और उन्होंने प्रोग्राम बनाया कि वहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसी जगह पे मुलाकात करेंगे जहाँ पिछले साल की थी, क्योंकि वहाँ उस मुलाकात के बारे में मक्के में किसी को पता नहीं चला था। चुनाचे ऐसे ही हुआ, हज के दिन हुए, हज हो गया, लोग मिना के मैदान में अपने अपने खैमों में मौजूद हैं। हज के बाद जो अय्याम तशरीक होते हैं यानी ईद के बाद के, बड़ी ईद जो होती है उसके बाद 10 जुलहिज्जा के बाद 11, 12 और 13 जुलहिज्जा के जो दिन हैं इनको अय्याम तशरीक कहा जाता है। अय्याम तशरीक के दरमियानी दिनों में से 11वीं की रात या 12वीं की रात, ये लोग रात के वक़्त जबकि मैदान मिना में खैमे लगे हुए हैं और लोग अपने अपने खैमों में आराम कर रहे हैं, इन लोगों ने आपस में तय किया खुफिया अंदाज से एक दूसरे को बात बतलाई कि आज रात आधी रात के बाद हमने उस घाटी में उस जगह पे सब ने इकट्ठे होना है, सारे के सारे लोग मैदान मिना में अपने अपने खैमों में आराम कर रहे हैं, सोए हुए हैं, और ये लोग आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से खिसकना शुरू हुए और 73 के 73 जिनमें 2 औरतें भी शामिल थीं, यानी 71 मर्द थे और 2 औरतें थीं, ये सारे के सारे वहाँ इकट्ठे हुए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी
वादे के मुताबिक वहाँ तशरीफ ले आए, वहाँ गुफ्तगू शुरू हुई और उन लोगों ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू की, मुलाकात हुई, बातें हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आपके चचा हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे लेकिन सिर्फ भतीजे का साथ देते थे, क्योंकि पहले आपके चचा अबू तालिब आपका साथ छोड़ चुके थे, दुनिया से जा चुके थे। अब अब्बास समझते थे कि ये मेरा हक है कि मैं अपने भतीजे का दिफा करूं, उसकी बात मानना, उसकी दावत को कबूल करना ना करना यह अलहदा बात है, लेकिन उसको लोगों की तकलीफों से बचा के रखना, उसकी हिफाजत करना मेरी जिम्मेदारी। चुनाचे हजरत अब्बास भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वहां पहुंच गए और जब मदीने के लोगों से, यसरब के लोगों से गुफ्तगू हुई, बातचीत हुई और उन लोगों ने आपके सामने अपना मशवरा रखा कि आप हमारे पास आइए, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बोलने से पहले अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और उन्होंने कहा, ए अरब के, ए अनसार, ए खजरज के लोगों, क्योंकि यसरब के दो बड़े कबीले थे औस और खजरज, उन्होंने कहा खजरज वालों ये बात याद रखो, तुम्हें मक्के के हालात का शायद उस तरह अंदाजा नहीं जिस तरह हम समझते हैं, तुम्हें अच्छी तरह मालूम होना चाहिए कि मक्के में मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ क्या कुछ साजिशें होती हैं और ये लोग किस तरह रद्द अमल करते हैं और क्या रिएक्शन करते हैं और कितनी मुश्किल से हमने अपने भतीजे को इन लोगों की अज़ियतों से बचाया हुआ है, और अगर तुम लोग इनसे ये कहते हो कि ये मक्का छोड़कर तुम्हारे पास आ जाए तो ये याद रखना पूरा अरब तुम्हारा दुश्मन बन जाएगा, अगर ये जिम्मेदारी लेने को तैयार हो तो फिर बात करो, और अगर वहां ले जाके फिर तुमने दुश्मनों के ही हवाले करना है तो फिर बेहतर है मेरे भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यही रहने दो। और इस तरह की बातें जब अब्बास रज़ियल्लाहु ताला ने की तो ये यसरब के लोग जो सारी बातें सुनते रहे, इन्होंने कहा, अब्बास आप बात कर चुके हैं? जी मैं बात कर चुका हूं, आप बतलाइए। इन्होंने कहा हम कुछ नहीं कहते, ऐ अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह के हुक्म से जो मनवाना चाहते हैं हमसे मनवाएं, जो आप मनवाना चाहते हैं मनवाएं, हम आपकी बात मानने को तैयार। अंसार ने सिर्फ दो लफ्जों में यह बात कही और उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुपुर्द मामला कर दिया। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि मैं तुमसे बैत लेना चाहता हूं इस बात पे कि अल समई व ताअत फिन निशात वल कसल, कि तुमने हर मौके पे, हर लम्हे तुमने मेरी बात को सुनना है, मानना है और किसी किस्म का कोई उजर बहाना नहीं करना। उन्होंने कहा जी कबूल है। आपने अल नफकत फिल उसरी वल युसर, हालात अच्छे हों या हालात तंग हों, हर हाल में तुमने अपना माल खर्च करना है, माल भी पेश करना। उन्होंने कहा जी कबूल है। अल अम्र बिल मारूफ व नहय अल मुनकर, नेकी का हुक्म देना है, बुराई से रोकना है, इस पे मुझसे बैत करो। उन्होंने कहा जी कबूल है। अला अन तकूमू फिल्लाहि ला ताखुदुकुम फिल्लाहि लौमत लाइम, अल्लाह के लिए तुमने मजबूत होकर खड़े होना है और किसी की साजिश का डर अपने दिल में नहीं रखना। उन्होंने ये कहा कबूल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जो बातें उनसे कही उन्होंने कहा जी कबूल है। फिर आपने फरमाया अला अन तंसुरूनी इदा क़दिमतु इलैकुम व तमनाउनी मिम्मा तमनाउन मिन्हु अनफुसकुम व अज़वाजकुम व अबनाअकुम व लकुमुल जन्ना। आपने फरमाया आखिरी बात यह है कि तुम मेरा साथ दोगे और मेरी उसी तरह हिफाजत करोगे जिस तरह तुम अपनी बीवियों की और अपने बच्चों की हिफाजत करते हो, इस तरह तुमने मेरा साथ देना है और मेरी हिफाजत करनी है, मेरे साथ रहोगे और इसके बदले अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हें जन्नत अता फरमाएंगे। अब अंसार का जवाब सुनेंगे। अंसार में से एक शख्स हजरत काब बिन मालिक जो उस मौके पे मौजूद थे, कहने लगे कि अल्लाह के रसूल आप ये कहते हैं कि हम आपकी हिफाजत उस तरह करें जिस तरह हम अपनी बीवियों की और अपने बच्चों की हिफाजत करते हैं, नहीं, हम आपकी हिफाजत उस तरह करेंगे जिस तरह हम अपने जिस्म के साथ लगे हुए कपड़ों की हिफाजत करते हैं, यानी बीवी बच्चों से भी बढ़ के। मकसद इसका यह था कि बीवी और बच्चे बसौकात नजरों से ओझल भी हो सकते हैं, यह भी हो सकता है कि हमें पता ना चले, कोई अचानक हमला कर दे और हमारे फैमिली को और हमारे बीवी बच्चों को नुकसान पहुंचे, लेकिन अपने जिस्म का जो लिबास है इससे तो इंसान की नजरें कभी भी ओझल नहीं होती और इसकी इंसान ज्यादा हिफाजत कर। उन्होंने कहा जी हम अपने अंदरूनी लिबास की तरह आपकी हिफाजत करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पे खुश हुए, लेकिन उनमें से एक और अंसारी सहाबी
खड़े हुए, कहने लगे अल्लाह के रसूल हम बायत करने को तैयार हैं लेकिन एक बात हमारी भी है। आपने फरमाया क्या? कहने लगे या रसूल अल्लाह इन्ना बैनना व बैन अर्रिजाल हिबाला, अल्लाह के रसूल हम जिस इलाके में रहते हैं वहां हमारे और दूसरे कबीलों के दरमियान हमने कुछ मुआहदे किए हुए हैं और आपको वहां ले जाने का मतलब यह है कि हमें उन मुआहदों को तोड़ना पड़ेगा और उन लोगों से दुश्मनी लेनी पड़ेगी और हम यह करने को तैयार हैं, हम मुकम्मल तौर पर यह करने को तैयार हैं। बात सिर्फ इतनी है कि इन नहनु फअलना ذلك ثم اظهرك الله ان ترجع الى قومنا وتدعنا, अल्लाह के रसूल बस एक बात है कि हम आपका साथ दें, आपकी मदद करें, आपका तआमुन करें, सब कुछ हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको फतह नसीब करें, आपकी दावत फैल जाए, आपका नाम हो जाए और लोग आपके साथ शामिल हो जाए और अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको कामयाबी नसीब फरमा दे, तो उसके बाद कहीं ऐसा ना हो कि आप हमें छोड़ के वापस अपने इलाके मक्का मुकरमा में आ जाएं। यस ये बात है, इसके बारे में आप हमें बतलाइए। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और आपने फरमाया बलिद्दम अद्दम वल हदमुल हदम अना मिनकुम व अंतुम मिन्नी उहारिबु मन हारबतुम व उसालिमु मन सालमतुम। आपने फरमाया नहीं, ये बात नहीं है, अब तुम्हारा मेरा खून एक है, तुम्हारी मेरी जान एक है, जो तुम्हें नुकसान पहुंचाएगा वो मुझे पहुंचाएगा और तुम मुझसे हो मैं तुमसे हूं, जिससे तुम्हारी दुश्मनी होगी उससे मेरी दुश्मनी होगी, जिससे तुम्हारी सुलह होगी उससे मेरी सुलह होगी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात से और आपके इस फरमान से अंसार सहाबा किराम ये सारे के सारे खुश हुए और उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की और आपसे वादा ले लिया कि ठीक है आप हमारे पास तशरीफ लाएंगे। अब इसके बाद मौका था कि आप प्लानिंग की जाए किस तरह से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी और सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलमजमईन जो मक्का मुकरमा में थे वो कैसे मक्का मुकरमा से और इन लोगों के जुल्म से निजात कैसे हासिल करें और कैसे यहां से मक्का छोड़ के कैसे यहां से भागें और कैसे निकलें। एक अहम बात जो इस मौके की वो ये है कि ये बैत चूंकि रात के आखिरी पहर, रात के निसफ रात के बाद का ये मामला है, सारी गुफ्तगू वहां हुई। अब शैतान तो हर जगह मौजूद है, न जाने शैतान खुद कोई इंसानी शक्ल इख्तियार करके या मुशरिकीन में से किसी ने वहां से ये गुफ्तगू सुनी और जो ही ये गुफ्तगू मुकम्मल हुई उसने जाके रात के आखिरी पहर मैदान मीना में जो खेमे लगे हुए थे उन खेमों में जाके चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, ओ तुम्हारे साथी को लेके जा रहे हैं यसरब वाले, उनका आपस में इत्तेफाक हो गया, मुआहदे हो गए, बातें हो गई, सब कुछ तय हो गया, वो जा रहा है। अब उस शैतान की यह बात सुन के सारे उठे घबरा के, हैं ये कुछ होने लगा कि हमारे साथी यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो मक्के के रहने वाले कि उनको यहां से लेके जाएंगे। मुशरिकीन के हां एक मर्तबा ऐसे भगदड़ सी मच गई और ये लोग सुबह होने से पहले पहले सारे के सारे अपने खैमों से निकले, इकट्ठे हुए और आगे वहां जहां यसरब के लोगों के खैमे लगे हुए थे और तब तक ये 73 के 73 लोग ये अपने अपने खैमों में वापस जा चुके थे। जब मक्के के मुशरिकीन वहां यसरब के लोगों के खैमों के पास पहुंचे, इन्होंने जाके कहा यसरब वालों तुम जो कुछ कर रहे हो हमें उसके बारे में पता चल गया है, तुमने ये कुछ किया है कि तुम मोहम्मद जिसकी साजिशों को हम यहां रोकने की नाउज बिल्ला कोशिश कर रहे हैं और तुम इसको अपने पास ले जाना चाहते हो, ये गोया कि हमारा दुश्मन है और हमारे इस दुश्मन को तुम अपने पास पना देना चाहते हो, इसका मतलब है कि तुम जानबूझ के हमारे साथ दुश्मनी ले रहे हो। इस तरह की उन्होंने गुफ्तगू की और उनमें अबू जहल भी शामिल थे जो हर मौके पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी का इजहार करने में आगे होता था। चुनाचे अबू जहल, उमैया बिन खलफ और दूसरे इन लोगों ने जब वहां शाउट करना शुरू किया, आवाजें बुलंद की, तो यसरब के जो लोग थे उनके तो इलम में नहीं था कि ये सारी गुफ्तगू हो चुकी है और वो सारे इकट्ठे चूंके वहां से आए थे। अब जो मुसलमान थे उनमें से जिन्होंने बैत की थी वो सारे के सारे खामोश है, उन्होंने हां ना में कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन दूसरे जो लोग थे उन्होंने कहा नहीं नहीं कोई ऐसी बात नहीं हुई, किसने ये खबर फैलाई, झूठी खबर। और इत्तेफाक की बात है रद्द करने वालों में उसी मौके पर अब्दुल्ला बिन उबई जो मुनाफिकों का सरदार था वो भी वहां मौजूद था, उसने कहा नहीं नहीं कोई ऐसी बात नहीं हुई, ये किसी ने झूठी खबर तुम्हें दी। और जब अब्दुल्ला बिन उबई जैसे मलऊन ने वहां ये गवाही दे दी को कोई बात नहीं हुई, अबू जहल जैसे शैतान खामोश हो, उन्होंने कहा ठीक है वहां अब बात लगता है कोई नहीं ऐसी झूठी खबर ही थी, बस मामला ठंडा हुआ और वहां से वो चले गए। हज का मौसम खत्म हुआ,
ये सारे के सारे लोग वापस यसरब में गए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ये वही आई, इजाज़त मिल गई कि आप अपने सहाबा किराम को हुक्म दीजिए कि वो जैसे भी है आहिस्ता आहिस्ता मक्का मुकरमा को छोड़ के हिजरत करें और मदीना मुनव्वरा की तरफ जाएं। लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से ये हुक्म था कि आपने अभी नहीं जाना, आपने सहाबा किराम के बाद जाना, पहले इनको जाने दीजिए, आप बाद में जाएंगे। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म पे अमल करते हुए सहाबा किराम से कहा कि तुम आहिस्ता आहिस्ता दो दो चार चार एक एक जैसे भी है, जिस तरह किसी का जो उसको रास्ता दिखाई देता है उसी तरह वो रास्ता इख्तियार करें और मक्का को छोड़ के मदीना मुनव्वरा जाएं। चुनाचे सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलमजमाइन ने वहाँ से निकलना शुरू किया और कोई एक, कोई दो दो, कोई तीन तीन करके वहाँ से निकलते और मदीना मुनव्वरा का रुख करते। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इन लोगों की जो बैत जिसकी खबर वहाँ पहुँची थी, वो वक्ती तौर पर तो मामला ठंडा हो गया था लेकिन अबू जहल और उसके दूसरे साथी थे उनके दिलों में फिर भी कुछ शक और डाउट था। बाद में शैतान ने फिर वसवसा डाला कि नहीं, कुछ ना कुछ बात ज़रूर होगी, और इन लोगों ने अब कड़ी नज़र रखना शुरू कर दी कि अब इनका ख्याल रखना है कि ये किसी वक्त यहाँ से निकल ना जाएं। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूंकि सहाबा इकराम को इजाज़त दी कि वो निकलना शुरू करें और इस मौके पे इन लोगों का मक्का मुकर्रमा को छोड़ के मदीना मुनव्वरा जाना, ये बातों में बयान करना बहुत आसान है लेकिन अमली तौर पे उन लोगों को जिन तकलीफ़ों का सामना हुआ, इंसानी तारीख हैरान होती है कि किस तरह से इन लोगों ने इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं। उनमें से चंद एक मिसालें मैं जिक्र करना चाहता हूँ ताकि हमें ये अंदाज़ा हो सके कि इन सहाबा इकराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने अल्लाह के दीन के लिए क्या कुछ किया। पहली बात तो यह है कि मक्का मुकर्रमा को छोड़ के मदीना जाने का मतलब यह था कि सिवाय अपने इस बदन के कुछ साथ नहीं लेके जाना, ना अपनी प्रॉपर्टी, ना कोई जमीन, ना कोई मकान, ना कोई माल, ना कोई जानवर, ना कोई कुछ भी नहीं, सब कुछ यहां छोड़। अब जरा तसव्वुर कीजिए एक मिनट के लिए कि मुझे या आपसे यह कहा जाए कि भाई आप सिर्फ ये बदन लेके यहां से निकल पड़े, बस और कुछ भी नहीं। किसके लिए? एक अल्लाह के लिए और एक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत अपने दिल में लिए हुए। और ऐसी ऐसी अजीम मिसालें वहां सामने आई। अबू सलमा और उम्मे सलमा दोनों मियां बीवी प्रोग्राम बनाते हैं कि चले हम चलते हैं, हम जो पहले पहले लोग जाने वाले हैं मक्का को छोड़ के मदीना, हम उनमें शामिल, हम जाते हैं। अबू सलमा के ससुराल को यानी उम्मे सलमा के घर वालों को पता चल गया कि ये दोनों मियां बीवी प्रोग्राम बना रहे हैं मक्का छोड़ने का और मदीना की तरफ जाने का। आए जाके अबू सलमा को गाली गलौज की और कहने लगे, तू कौन होता है हमारी बेटी को साथ ले जाने वाला? तुझे कोई लगाम देने वाला, कोई रोकने वाला नहीं है तो ना सही, लेकिन खबरदार अगर हमारी बेटी को साथ ले जाने की कोशिश की, जाना है तो अकेला जा। उन्होंने कहा ठीक। उम्मे सलमा ने, अबू सलमा ने कहा ठीक है। उम्मे सलमा कहते हैं ठीक है, इसको तो जाने दे। अबू सलमा कहने लगे ठीक है, मैं अकेला जाता हूं। उस तरह उधर से फिर अबू सलमा के अपने भाई और उनके अपने खानदान, अपने रिश्तेदार आ गए। उन्होंने कहा उम्मे सलमा के घर वालों से, उनके यानी जो मेके हैं उनसे कहा कि उम्मे सलमा को, अपनी बेटी को तुमने अपने पास रख लिया है और बाप इसका जा रहा है मदीना की तरफ, इनका जो बेटा है उसका क्या बनेगा? बेटा हमें दो, ये इनका क्या लगता है? चुनाचे अबू सलमा के घर वालों ने उनका बेटा रख लिया, उम्मे सलमा को उम्मे सलमा के घर वालों ने रोक लिया, अबू सलमा अकेले मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हो गए। गोया के यही एक फैमिली थी जो तीन हिस्सों में तकसीम हो गई। अब जरा तसव्वुर कीजिए उस मां का क्या हाल होगा जिससे उसका बेटा छिन गया है, और उस बीवी का क्या हाल होगा जिससे उसका खामन छिन गया है, और उस खामन का क्या हाल होगा जो अपना सब कुछ छोड़ के, बीवी और बच्चे समेत छोड़ के, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत अपने दिल में लिए हुए अपना वतन छोड़ के जा रहा। उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा की हालत यह हो गई कि रोजाना अपने घर से निकलती, बाहर एक टीले पर बैठ जाती, दिन भर रोती रहती, सारा दिन रोती, और गुजरने वाले उनकी हालत देख के परेशान हो जाया करते थे बस औकात कि इस औरत का बनेगा क्या कि ये हर वक्त रोती रहती, अपने खामन को याद करके और अपने बेटे को याद करके
आखिर किसी एक को तरस आया और उसने जाकर उनसे कहा, इस मिस्कीना पे तरस करो, ये रोजाना रोती है, तुम्हें इसके आंसू नजर नहीं आते, कुछ इस पे रहम करो, इसको जाने दो। चुनाचे उम्मे सलमा के घर वालों ने कहा ठीक है तू चली जा। जब उम्मे सलमा के घर वालों ने एक साल के बाद, ये चंद दिनों की बात नहीं, एक साल के बाद उम्मे सलमा को उनके घर वालों ने इजाजत दी कि आप जा सकती हैं, तो उम्मे सलमा ने अपने ससुराल वालों से जाकर रुजू किया और उनसे कहा कि अगर हो सके तो मेरे घर वालों ने मुझे इजाजत दे दी है, मेरा बेटा मुझे दे दे, मैं उसको साथ ले जाऊं। चुनाचे उम्मे सलमा अपने बेटे को साथ लिए मदीना मुनव्वरा की तरफ रवाना हुई और उस वक्त तक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मक्का छोड़ के मदीना पहुंच चुके थे। मदीने के करीब जब पहुंची, अकेली जा रही थी, उस्मान बिन तलहा रदियल्लाहु तआला अन्हु मदीने से बाहर थे, उन्होंने देखा कि एक औरत आ रही है, करीब पहुंचे तो पहचान लिया कि उम्मे सलमा हैं, फौरन अपनी सवारी को करीब किया, उनको साथ बिठाया और मदीना मुनव्वरा में, उस वक्त अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी चूंकि मदीना मुनव्वरा में कुछ दिन पहले ही पहुंचे थे, चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जाके उस्मान बिन तलहा ने यह खबर दी कि अल्लाह के रसूल उम्मे सलमा आ गई है, और उम्मे सलमा को बतलाया, उम्मे सलमा ये है वो एरिया जाता हूँ जहाँ तुम्हारा खामद अबू सलमा रहता है। चुनाचे उम्मे सलमा वहाँ पहुँची और उनकी आपस में मुलाकात हुई और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसमें बहुत खुश हुए। इससे अगली बात यह है कि उम्मे सलमा ये कौन है? ये वो उम्मे सलमा हैं जिनके खामद अबू सलमा फौत हो गए। जब फौत हो गए तो चूँकि मियाँ बीवी का वो ताल्लुक और वो प्यार जो हकीकी मोहब्बत होनी चाहिए वो आपस में थी, उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा बहुत ज़्यादा अफसुरदा हुई, बहुत परेशान हुई। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़बर मिली कि उम्मे सलमा बहुत ज़्यादा परेशान है अपने खामन की वफ़ात की वजह से, और इससे पहले एक सदमा, एक हादसा हो चुका है कि एक साल तक जुदाई रही। चुनाचे उम्मे सलमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में जब अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि उम्मे सलमा बहुत परेशान है, आपने पैगाम भेजा, एक सहाबी को भेजा कि जाके उम्मे सलमा को कहो कि वो ये दुआ पढ़ा करे कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अल्लाहुम्मा अजुरनी फी मुसीबती वखलुफली खैरम मिन्हा, कि हम सब अल्लाह की तरफ से आए हैं, हम सब ने अल्लाह की तरफ जाना है, ए अल्लाह मेरी इस मुसीबत का मुझे अजर अता फरमा, जो मुझे दुख पहुँचा है, जो मुझे सदमा पहुँचा है, ए अल्लाह इस सदमे का मुझे अजर दे और मुझे इसका नेमुल बदल यानी अच्छा अल्टरनेटिव या अल्लाह मुझे अता फरमा दे। उम्मे सलमा को यह पैगाम पहुंचा। उम्मे सलमा कहती हैं कि मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मशवरे पे और आपके फरमान पे इसको पढ़ना तो शुरू कर दिया, लेकिन मेरे दिल में ख्याल आता कि दुआ के अल्फाज तो हैं कि या अल्लाह मुझे अबू सलमा से बेहतर कोई दे दे, तो दिल में ख्याल आता कि अबू सलमा से अच्छा खामद कौन हो सकता, कोई हो सकता है भला अबू सलमा से अच्छा जो मैं ये दुआ पढ़ती रहती हूँ। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात भी थी और आपका फरमान था, यकीन था कि कुछ ना कुछ होगा, लेकिन दिल अच्छी तरह मानता भी नहीं था। चुनाचे कुछ ही दिन गुजरे थे कि मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बेवाओं का साथ देने वाले पैगम्बर और यतीमों की कफालत करने वाला मेरा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्होंने खुद पैगाम दे भेज दिया शादी का उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा। उम्मे सलमा कहती हैं उस वक्त मुझे याद आया कि हाँ मेरे पैगंबर का फरमान सच्चा था और नबी के फरमान पे मैं जो दुआ पढ़ा करती थी कि या अल्लाह मुझे अबू सलमा से बेहतर दे दे, अल्लाह ने अबू सलमा से बेहतर अबू सलमा का पैगंबर मुझे दे दिया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उम्मे सलमा ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये पैगाम कबूल किया और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़्द निकाह में आ गई और मोमिनों की माँ बन गई। ये है उम्मे सलमा रदियल्लाहु तआला अन्हा। हज़रत सुहैब जो कि रूम से आए हुए थे, मक्का मुकर्रमा में थे, ये भी मक्का मुकर्रमा से हिजरत करके जाने लगे, मक्के वालों को पता चला, गुलाम समझे जाते थे, कहने लगे अतैतना सुलूकन हकीरन फकसुर मालुक इंदना, सुहैब तू आया है एक फकीर कंगाल हमारे पास मक्के में आया था, यहाँ रहते तूने माल कमाया है, हमारे माल से तू अच्छा मालदार हो गया है, कुछ तेरे पास माल इकट्ठा हो गया है, अब तू हमारा साथ देने की बजाय मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ दे के हमारे साथ ये कर रहा है और हमें छोड़ के जा रहा है, गोया कि तू ये समय तक हम सारे गलत हैं और वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकेला सच्चा, ये तू करने लगा। उन्हें कहा जी बात तो यही है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मैं सच्चा मानता,
उन्होंने कहा ठीक है, अगर इसी बात पे मुसिर है तो ठीक है, अगर तू जाना चाहता है तो जितना तूने आज तक मक्के में कमाया इसमें से एक टका साथ नहीं ले जा सकता, सब कुछ यहां छोड़ के जाना पड़ेगा। सुहैब रज़ियल्लाहु ताला कहने लगे अच्छा अगर यही है माल, अगर यही है तो फिर मेरा सारे का सारा माल अपने कब्जे में करो, मेरी जान छोड़ो, मुझे जाने दो। चुनाचे मक्के वालों ने सुहैब का सारा माल, सारी जायदाद, जो कुछ उनकी जमा पूंजी थी, सब कुछ अपने कब्जे में लिया, सुहैब को जाने दिया। सुहैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब मदीना मुनव्वरा में पहुंचे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर पहुंची कि सुहैब इस तरह लुट पिट के आए हैं, सब कुछ वहां छोड़ के आए हैं, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर पहुंची तो आपने फरमाया रबिहा सुहैब, रबिहा सुहैब। आपने फरमाया सुहैब ने बहुत ही फायदामंद सौदा कर लिया, बड़ा नफाबख्श सौदा कर लिया है। क्या? कि दुनिया का सारा माल दे के हिजरत करके अपने नाम जन्नत लिखवा ली। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सुहैब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यह तसल्ली दी और इस तरह से उनका दिल खुश किया। मक्के के अक्सर लोग सहाबाए किराम वो खुफिया तौर पर निकलते थे। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जिनके बारे में अब्दुल्लाह बिन मसूद अक्सर कहा करते थे वल्लाही मा ज़िलना अइज़्ज़तन मुंज़ अस्लम उमर, जिस दिन से उमर ने इस्लाम कबूल किया अल्लाह ने इस्लाम को और मुसलमानों को इज्जत अता फरमा दी। उमर किसी से डरने वाले थे? उमर ने कहा दूसरे जो छुप छुपा के जाते हैं तो जाएं। उमर अपने घर से बाहर निकले, अपना सामान साथ लिया, तलवार हाथ में पकड़ी और आवाज बुलंद की मक्के वालों जिसने अपने बच्चे यतीम करवाने हैं आए मेरे सामने, कौन है जो मेरी राह रोकने को तैयार? कौन था जो उमर के सामने बोलता? उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहां दलेरी से निकले। उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ दो और लोग थे जिन्होंने उमर के साथ निकलने का वादा किया था, तीनों ने मशवरा किया था कि हम इकट्ठे निकलेंगे। उनमें से एक शख्स था जिसका नाम था अयाश। अयाश ये असल में भाई था अबू जहल का। अबू जहल की और अयाश की मां एक थी, बाप दोनों के अलहदे थे। चुनाचे अयाश, उमर बिन खत्ताब और तीसरे एक हिशाम बिन अल आसी, इन तीनों ने आपस में प्लान बनाया कि हम इकट्ठे निकलेंगे और सुबह वहां फलां जगह पे इकट्ठे होंगे और वहां से निकलेंगे। चुनाचे सुबह उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और अयाश ये दोनों वहां इकट्ठे हो गए, इन्होंने तललकारा और वहां से निकल पड़े। लेकिन हिशाम के घर वालों को पता चला, उन्होंने तो उनको जकड़ दिया और कैद में बंद करके उनको रख दिया कि नहीं तू नहीं जा सकता। चुनाचे इन लोगों ने अपना सफर इख्तियार किया, ये वहां पहुंच गए। मदीना मुनव्वरा के पास कुबा की जो वादी है जहां रसूलुल्लाह सल्लम हिजरत के बाद, इसका भी हम जिक्र करेंगे, आप कुबा में पहले पहुंचे थे। ये दोनों सहाबी उमर बिन खत्ताब और अयाश बिन अबी रबीआ ये दोनों वहां पहुंचे। अभी वहां पहुंचे ही थे कि पीछे से अबू जहल और अबू जहल का भाई हारिस, इन दोनों ने अपनी सवारियां कसी और ये भी वहां पहुंच गए। उन्होंने कहा यह क्या, ये तो बहुत बड़ी बदनामी है हमारे लिए कि हमारा भाई वो भी चला गया। चुनाचे ये वहां पहुंचे और जाते ही इन्होंने अयाश से कहा, अयाश तुम्हारी मां ने कसम उठा रखी है कि मैं उस वक्त तक कुछ खाऊंगी नहीं जब तक तू वापस मक्के में नहीं आ जा, और तेरी मां ने कसम खा ली है कि मैं उस वक्त तक साये में नहीं बैठूंगी, धूप में, गर्मी में बैठ, मक्के की गर्मी, मैं धूप में बैठी रहूंगी जब तक मेरा बेटा वापस नहीं आता, तो अपनी मां पर तरस खा, चल वापस हमारे साथ। उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह तु अयाश से कहने लगे, अयाश ये लोग तुम्हें सीधे रास्ते से भटकाने के लिए आए हैं, तेरी मां का क्या है? अगर उसने कहा है कि मैं नहीं खाऊंगी, कब तक भूख बर्दाश्त करेगी? आखिर उसको कुछ ना कुछ खाना पड़ेगा, धूप में बैठी रहेगी, कब तक बैठी रहेगी? जिस्म को तपश लगेगी, तकलीफ महसूस होगी, साये में चली जाएगी, लिहाजा तू इनकी बातों में ना आ। लेकिन उन लोगों ने चूंकि असर बहुत डाला था और अबू जहल का एक वहां मक्के में उसका रोब दबदबा भी था, चुनाचे अयाश ने कहा नहीं ठीक है, इन्होंने अगर कहा है और ये हालत है, चले मुझे आप जाने दें। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि ठीक है, अगर तुम जाना चाहते हो फिर ऐसे है, ये मेरी ऊंटनी साथ ले जाओ, जिस ऊंटनी पे हम बैठ के आए इसको साथ ले जाओ, ताकि तुम्हें चंद दिनों के बाद जब कभी वहां से छुटकारे का मौका मिले, कोई रास्ता नजर आए तो इसी पर सवार होकर तुम आ जाना। उन्होंने कहा चले ठीक है। उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला की ऊंटनी अयाश ने ली और अबू जहल और अबू जहल का भाई हारिस, ये तीनों वहां से चल पड़े। मदीना मुनव्वरा से निकले तो रास्ते में अबू जहल की साजिश जरा देखिए। अबू जहल कहता है अयाश
यार मेरा ऊंट बहुत थक गया है, मैं इसको थोड़ी देर आराम करवाना चाहता हूं, मैं चाहता हूं मैं इस पे इसको ऐसा ऐसा साथ चलाते हैं, तू मुझे अपने साथ अपनी ऊंटनी पे नहीं बिठा लेता? उसने कहा कोई बात नहीं, ठीक है। उन्हें अपनी ऊंटनी को बिठाया, जो ही उसने अपनी ऊंटनी को बिठाया, अबू जहल और उसका भाई हारिस दोनों ने अचानक अय्याश पे हमला कर दिया और पकड़ा, और वहीं से रस्सियां साथ थी, रस्सियों से उन्होंने हाथ पांव जकड़ दिए और बांध दिया, और बांध के उसी तरह ऊंटनी पे बिठाए, मक्का मुकरमा में पहुंच गए। मक्का में दाखिल होते ही जब अय्याश बेड़ियों में जकड़े हुए, रस्सियों में जकड़े हुए हैं, अबू जहल मलऊन कहता है, या अहले मक्का हा कदा फफालू बि सुफहाइकुम कमा फअलना बि सफीहिना। मक्के वालों, जिस तरह हमने इस अहमक और अपने बेवकूफ के साथ, नऊज़ु बिल्लाह, ये कुछ किया है, तुम सारे के सारे अपने अपने बेवकूफों के साथ यही कुछ करो। वो मुसलमानों को और सहाबा कराम को सुफहा, बेवकूफ और अहमक कहते थे, नऊज़ु बिल्लाह। कहने लगा कि जो हमने अपने बेवकूफ के साथ किया, तुम सारे के सारे अपने अपने बेवकूफों के साथ ऐसे ही सलूक करो, हमने तुम्हें दिखाने के लिए ये किया है, ये इनके लोगों का हशर होना चाहिए। और उसको बड़ी नखवत थी और बड़ा तकब्बुर में था कि हम वहां से उसको वापस ले आए। चुनाचे उन्होंने ला के उसको बंद करके उस तरह बेड़ियों में जकड़ के अंदर रख दिया। ये था कि जिसके चंद कुछ अरसे के बाद फिर ये हिशाम और अय्याश, हिशाम जिस तरह मैंने जिक्र किया है कि तीसरा वो साथी जो पहले ही मक्के में रह चुका था, हिशाम और अय्याश ये दोनों मक्का मुकरमा में ही रहे और वहीं कैद रहे और उनकी कैद में रहे। रसूलुल्लाह सल्लम जब हिजरत करके मदीना मुनव्वरा में पहुंचे तो फिर आपको पता चला कि ये उन लोगों के साथ सलूक हो रहा है, उन पे जुल्म होता है, तो आपने मदीना में पहुंच के जो मदीना के मुसलमान जो सहाबा आपके साथ वहां गए थे, आपने उनसे कहा कौन है जो अय्याश और हिशाम इन दोनों को वहां से किसी तरह लेके आए। चुनाचे वलीद बिन वलीद एक सहाबी थे, उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल मैं ये कारनामा करने को तैयार हूं। वो मदीना मुनव्वरा से आए, मक्का मुकर्रमा में आए और खुफिया तरीके से रात के पहर उन्होंने देखा कि इनका खाना ले जाने के लिए एक औरत को पाबंद किया गया था, अपने घर में इनको पाबंद नहीं किया गया था, कहीं और बाहर किसी जगह में थे, एक औरत को मुकर्रर किया था, एक लौंडी को उन्होंने, जो उनको खाना पहुंचाती थी। ये छुप छुपा के देखते रहे कि ये औरत कहाँ जाती है, उनको अंदाजा हो गया कि फलां जगह पर गई है, ये दोनों वहां कैद होंगे। इत्तेफाक की बात है कि जिस जगह पर ये कैद थे वहां चार दीवारी तो थी लेकिन छत नहीं थी। चुनाचे वलीद बिन वलीद रात के वक्त इन्होंने छत ऊपर दीवार फैलांगी और अंदर चले गए। अंदर जाके देखा कि दोनों बेचारे बेड़ियों में, रस्सियों में जकड़े हुए हैं, इन्होंने रस्सियां काटी और रात के वक्त वहां से इनको छुड़ा के ले भागे और मदीना मुनव्वरा पहुंच गए। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी खबर हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर बहुत खुश हुए। ये चंद एक वाकयात हैं जो इसके दौरान, और इसके अलावा और बहुत से ऐसे वाकयात पेश आए। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम रिजवानुल्लाहि अजमईन जब वहां से मक्का से निकलना शुरू हुए तो चंद ही दिनों में, तकरीबन दो ढाई महीनों के अंदर अंदर, यानी बैत का जब वाकया हुआ है हज के मौसम में, उसके बाद मुहर्रम का महीना और सफर का महीना तकरीबन गुजरा है कि दो ढाई महीनों के अंदर अंदर बहुत से मुसलमान मक्का मुकरमा छोड़ चुके थे, बल्कि तकरीबन सभी जा चुके थे सिवाय रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हजरत अबू बकर सिद्दीक के, हजरत अली रदियल्लाहु तआला अन्हु के, हजरत अबू बकर के अपने घर वाले, और उसके अलावा कुछ ऐसे मुसलमान जिनको उनके घर वालों ने रोक लिया था, जिनके बारे में पता चल गया था उनके अपने अपने घर वालों को कि ये लोग जा रहे हैं, उनको रोक लिया गया जबरन या उनको जकड़ दिया गया, उनको कैद कर लिया गया। इसके अलावा तकरीबन सारे के सारे मुसलमान जा चुके थे। अब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम चूंकि यहां से जा चुके हैं, अब मक्के वालों को तो बड़ा खतरा लाहिक हुआ कि ये लोग, पहले तो हम इनको यहां कंट्रोल कर रहे थे कि इनकी बात बाहर ना निकले, और ये जो कुछ कहते हैं हमारे बुतों के बारे में और हमें बुरा भला कहते हैं, ये सब कुछ बाहर ना निकले, हमारी घर की बात घर के अंदर ही रह जाए, लेकिन ये लोग तो अब बाहर चले गए, ये पता नहीं वहां जाके हमारे बारे में क्या कुछ कहें और क्या क्या अपनी दावत किस तरह ये पेश करेंगे। चुनाचे अबू जहल और उसके दूसरे जो साथी थे उन्होंने कहा कि जी एक मीटिंग करते हैं। मक्का में एक जगह थी जहां उनकी मीटिंग, जिसको आप उनका पार्लियामेंट हाउस कह सकते हैं, वहां सारे इकट्ठे हुए, दारुन नदवा उसको कहते थे, वहां इकट्ठे हुए। उन्होंने कहा जी अब इकट्ठे होकर मशवरा करते हैं कि भी इनका करना क्या चाहिए। अब वो तो चले गए जो चले गए, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो अभी यहां है ना, इनके साथ निमटना चाहिए। चुनाचे वहां मक्के के जो बड़े बड़े कबीले थे, सारे के सारे लोग वहां इकट्ठे हुए और इकट्ठे होके
वहां ये मशवरा करते हैं अब क्या करना चाहिए। जो ही उनकी वहां मीटिंग शुरू होने लगी तो शैतान जो है वो एक इंसानी शक्ल में वहां उनकी मीटिंग के पास पहुंच गया। वो जहां वहां पहुंचा तो अबू जहल ने कहा कि ये कौन आदमी है। उसने कहा जी मुझे पता चला है कि आप बहुत ही हसास और बड़े अहम मामले के लिए यहां इकट्ठे हुए हैं, मैं एक अजनबी हूं लेकिन मैं चाहता हूं कि थोड़ा सा मैं भी इसमें मशवरा शामिल करूं, ये बड़ी अच्छी मीटिंग है, बड़ा अच्छा, बड़ी अच्छी मजलिस है, तो आप मुझे इजाजत देते हैं। उन्होंने कहा जी क्यों नहीं, बिल्कुल आप बुजुर्ग हैं, आइए तशरीफ लाइए बैठिए। चुनाचे उसको बिठाया, बात शुरू हो गई। हाँ जी बताइए क्या होना चाहिए। सबसे पहला मशवरा एक आदमी ने कहा कि जी बात यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चूंकि इनके सारे साथी पहले ही जा चुके हैं, निकालें इनको, मक्के के सब दरवाजे बंद कर दें इनके लिए, यहां से निकाल दें, जहां मर्जी जाए, हमें इसे कोई सरोकार नहीं, मक्के में इसका दाखिला बंद करें और इसका यहां इसके मक्के के साथ इसका ताल्लुक ही ना रहे। अब जहां दूसरे बोले उनमें ये इबलीस जो शैतान था जो इंसानी शक्ल इख्तियार करके बैठा हुआ था, कहने लगा नहीं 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 ये बात ठीक नहीं है, मुझे नहीं लगता तुम्हारा ये मशवरा अच्छा है, वो तुम बाहर निकाल दोगे ठीक है, तुम अपना मक्का बचा लोगे, लेकिन तुम मक्के वाले जानते हो तुम्हारी पूरी पूरे अरब में तुम्हारी इज्जत है, तुम्हारा मकाम है, तो मोहम्मद को यहां से निकालोगे, बाहर जाके वो तुम्हारे बारे में क्या कहेगा, तुम्हारी तो और ज्यादा बदनामी होगी, ये बात ठीक नहीं। अबू जहल ने कहा नहीं नहीं बाकी बात ये बुजुर्ग बात ठीक कहते हैं, ये बात ठीक नहीं है, अच्छा ये और को मशवरा दें। दूसरे एक ने मशवरा दिया, उसने कहा जी मेरा मशवरा ये है कि इनको पकड़ के जंजीरों में बंद कर दें, बस जकड़ के रख दें, कैद कर दें, और कुछ नहीं। अब फिर वो शैतान बोला, उसने कहा नहीं नहीं ये भी बात ठीक नहीं, भाई कैद करोगे कब तक कैद रखोगे, आखिर जो सारे वहां गए हैं इसके साथी तो सारे यहां से निकल चुके हैं, वो वहां जाके आराम से बैठने वाले तो नहीं, वो अपने साथ और लोगों को शामिल करेंगे, एक बड़ी जमात बड़ा ग्रुप बन जाएगा, किसी ना किसी दिन आके वो तुम पे हमला करके उसको छुड़ा के ले जाएंगे, तुम्हारी शादी तो फिर रह जाएगी, और कोई बात सोचो। अबू जहल कहने लगा मैं एक बात करता हूं, तुम में से किसी ने अब तक ऐसी बेहतरीन बात नहीं की जो मैं बेहतरीन बतलाने लगा, और इस जैसी को बात है ही नहीं। ने कहा जी क्या है, उन्होंने कहा बात यह है कि जितने मक्के के कबीले हैं हर कबीले का एक एक हट्टा कट्टा नौजवान तगड़ा खड़ा हो और सारे इकट्ठे हो जाएं और रात के वक्त अचानक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला कर दें और उनको खत्म कर दें, नऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक, वैसे ही सफाया कर दें, कत्ल कर दें, नऊज़ु बिल्लाह। अबू जहल ने जो ही ये बात कही शैतान खुश, उन्होंने कहा जी ये देखें ये तो बात हुई ना, ये काम करने वाला है, इसके अलावा और कोई हल है ही नहीं। चुनाचे इस बात पे सारे मुत्तफिक हो गए, उन्होंने कहा जी ठीक है आज ही रात हमने ये कुछ करना है, सारे के सारे इकट्ठे हो जाएं, तलवारें तैयार कर लें, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरवाजे पे पहुंच जाएं और रातों रात इनका काम मुकम्मल कर दें। चुनाचे जब उन्होंने ये मीटिंग कर ली, उधर अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दे दी गई कि मक्के वालों ने यह प्लान बना लिया है और यह प्रोग्राम बन चुका, अब वक्त है मक्का मुकरमा को छोड़ के मदीना मुनव्वरा जाने का, अब हिजरत करने का। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पहले अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु को खुद रोक दिया था कि अबू बकर तुमने अभी नहीं जाना जब तक अल्लाह की तरफ से इजाजत ना आए, मुझे इजाजत मिलेगी, मैं चाहता हूं कि मेरे सफर के साथ ही तुम बनो। अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु को इस बात की खुशी हुई कि अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा इंतखाब किया है इस सफर के लिए। चुनाचे अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कुछ दिन पहले ही एक बेहतरीन दो ऊंटनियां खरीद के उनको खिलाना पिलाना, उनकी अच्छी खिदमत करना शुरू कर दी कि ये हमारे लंबे सफर के लिए हमें काम देंगी। चुनाचे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला मिली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रोग्राम बनाया कि हमने रात के वक्त निकलना है। दोपहर का वक्त था, उस रात से पहले दोपहर का वक्त के अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु के घर गए और इस हदीस की राविया हजरत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा हैं जो कि सही बुखारी में रिवायत मौजूद है, फरमाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त दोपहर के वक्त हमारे घर में तशरीफ लाए और आम तौर पर आप उस वक्त हमारे घर नहीं आया करते थे।
जब हमने आपको आता देखा तो हमने कहा हमारे वालिद अबू बकर रजी अल्लाह तआला कोई निहायत अहम मामला लगता है जो अल्लाह के रसूल इस वक्त तशरीफ लाए हैं। आपने फरमाया हाँ आने दीजिए। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, आपने कहा अबू बकर आपके पास जो लोग भी घर वाले जो भी हैं इनको सबको एक साइड पे करो, मैं तुमसे एक खास बात करना चाहता हूं। अबू बकर ने कहा अल्लाह के रसूल मेरे घर वाले कौन है, मेरे घर वाले आपके ही तो घर वाले हैं, ये कौन से प्राय लोग हैं, अपने ही हैं। आपने मैं ठीक है चले बात करते हैं। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर को बतलाया कि मक्के वालों ने यह प्लान किया है और मुझे अल्लाह की तरफ से वही के जरिए बतला दिया गया है, अब वक्त आ चुका है मक्का से निकलने का। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने कहा ठीक है अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तैयार हूं, आप बतलाइए जिस वक्त निकलना है। आपने फरमाया कि रात के किसी वक्त निकलेंगे। मुशरिकीन मक्का ने यह प्लान बनाया था, अबू जहल उनके साथियों ने जो 12 लोग तैयार हुए थे तकरीबन के सारे इकट्ठे हों, और उनका मकसद यह था कि सारे मिलके जब नऊज बिल्ला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करेंगे तो इसका मतलब है कि अरब के जितने कबीले हैं सब कबीलों पे आपका नाम आएगा कि इसने कत्ल किया, इसने भी किया, इसने किया। तो नबी अलैहिस्सलाम के अपने कबीले वाले किस किस से दुश्मनी लेंगे, कोई किसी से बदला लेने को तैयार नहीं होगा, लिहाजा हमारा मसला भी हल हो जाएगा और किसी के जिम्मे जो है वो ये हर्ज भी नहीं होगा और किसी पे किसास की बात भी नहीं आएगी। चुनाचे ये लोग इकट्ठे हुए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया ए अली आज रात मेरे बिस्तर पे तूने सोना है। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये कहा कि मेरे बिस्तर पे तुमने सोना है और वही चादर जो मैं लेता हूं रात सोते वक्त वही चादर तुमने लेनी है। चुनाचे अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पे अमल करते हुए उसी तरह किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर ही में थे और घर के बाहर मुशरिकीन मक्का ने गोया कि वो अपनी तलवारें लेके इकट्ठे खड़े हैं, रात का वक्त है कि अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के किसी वक्त निकलने की कोशिश करें, हम देखते हैं अगर निकलते हैं तो जो ही निकलेंगे हम आप पे अचानक हमला कर देंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हुक्म हुआ ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का नाम लेके अपने घर से निकलिए और अपने हाथ में मट्टी लीजिए और गुजरते जाइए इन लोगों के पास से। अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले और आप सूरह यासीन की आयत पढ़ रहे थे कि वजअलना मिन बैनी अईदीहिम सद्दन व मिन खल्फिहिम सद्दन फअगशैनाहुम फहुम ला युबसिरून, हमने इनके आगे भी पर्दा कर दिया, इनके पीछे भी पर्दा कर दिया, हमने इनकी आंखों पर पर्दा डाल दिया, इनको कुछ नजर आने वाला नहीं। ये आयत पढ़ते हुए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ में मट्टी लेते इस तरह उसको हिलाते फैलाते आप वहां से निकले, उन लोगों के दरमियान से निकल के गए और वो वहां खड़े इंतजार कर रहे हैं कि किस वक्त मोहम्मद अपने घर से निकलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हम आप पे हमला कर दें। चुनाचे आप जब गए अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के घर में तो रास्ते में एक शख्स ने देख लिया, उसको अंदाजा हो गया, वो दौड़ा दौड़ा इनके पास आया, कहने लगा भाई किस लिए खड़े हो? कहने जी खड़े हैं नाउज बिल्ला मोहम्मद सल्लम को कत्ल करने के लिए। उन्होंने कहा ओ बेवकूफ हो, वो तो जा चुके हैं। उन्होंने कहा नहीं नहीं झूठ बोलता है, कहां गए? उन्होंने कहा मैंने उनको देखा है वहां। उन्होंने कहा हम यहां खड़े हैं तलवारें लेके कैसे जा सकते हैं? उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के घर के दरवाजे के सुराख से अंदर देखा और नजर आया, कहा नहीं वो देखे अंदर हैं चादर लेके लेटे हुए। चुनाचे इसी जाम में तकब्बुर तो उनमें बहुत ज्यादा था, वो किसी की बात कैसे मानने को तैयार। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला के साथ वहां से निकल पड़े। आप तो वहां से निकले और इधर ये सारी रात खड़े इंतजार करते रहे। सुबह हुई दरवाजा खुला तो अली रजी अल्लाह तआला निकले। अब इन लोगों ने अपने सरों पे मट्टी डालना शुरू कर दी, ओ ये हुआ क्या हमारे साथ, ये कैसे हो गया, ये कैसे हुआ। चुनाचे इन लोगों ने फौरन प्रोग्राम बनाया कि वाकईतन लगता है कि जो कुछ रात हमें खबर मिली थी उसी के मुताबिक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से निकल चुके हैं, तो पता करो मालूम करो। सीधे गए, सबसे पहले तो हज़रत अली से पूछा कि अली कहां है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आपने फरमाया माली इल्मुन बिहाजा, मुझे इसका पता नहीं है, पता नहीं कहां गए। और हकीकत भी यह थी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को यह भी नहीं बतलाया था कि हमने किस रास्ते से मदीना की तरफ जाना है। चुनांचे हज़रत अली ने कहा मुझे इसका इल्म नहीं। अब उसके बाद अबू जहल जो है ये हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के घर की तरफ गया, जाके दरवाजा खटखटाता है और आपकी बेटी हजरत अस्मा बिनत अबी बकर रजी अल्लाह तआला अन्हा दरवाजा खोलती हैं, पूछता है अईना अबूक, तेरा बाप कहाँ है अस्मा? कहने लगी मुझे इसका इलम नहीं है। अबू जहल को गुस्सा आया, उसने जोरदार तरीके से हजरत अस्मा रजी अल्लाह तआला अन्हा के चेहरे पर थप्पड़ मारा जिससे उनके कान की बाली भी गिर गई।
رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حکم سے مکہ مکرمہ سے نکلے اور یہ سفر کے مہینے کے آخری دن تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس سفر کے لیے مکے کا ہی ایک آدمی منتخب کیا تھا جس کا نام عبداللہ تھا اور وہ ماہر تھا راستوں کا. اس وقت یہ روڈ یہ سڑکیں اس طرح تو نہیں تھی, راستوں کا ماہر تھا کہ کون سا راستہ کدھر سے کہاں جا کے ملتا ہے. آپ وہ مسلمان نہیں تھا لیکن حضرت ابوبکر صدیق کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس پہ اعتماد تھا, اس سے بات پہلے کر چکے تھے کہ بھئی ہم نے جانا ہے اور تم نے ہمارے راستے کی رہنمائی کرنی ہے اور تم نے فلاں دن ہمیں فلاں جگہ پہ ملنا ہے. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ وہاں سے پیدل نکلے اور مکہ مکرمہ سے تقریباً 5 میل کے فاصلے پہ ایک پہاڑ آتا ہے. اس پہاڑ کے اندر ایک غار ہے جس کو غار ثور کہتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پہاڑ کے پاس پہنچے اور یہ طے کیا کہ اس غار کے اندر یہاں کچھ وقت کے لیے چھپ رہتے ہیں, کیونکہ مکے والوں کے خطرے کا تو پتہ تھا کہ ان لوگوں نے پیچھا کرنا ہے اور انہوں نے خبر معلوم کرنے کی کوشش کرنی. چنانچہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر جب اس پہاڑ کے قریب پہنچے, وہاں اوپر چڑھائی ہے اور آج بھی لوگ جو حج وغیرہ کے لیے جاتے ہیں وہ اس کی کرتے ہیں. یہاں ایک مسئلے کے طور پہ میں یہ بات بھی ذکر کر دوں کہ حدیث میں اس غار کے بارے میں اتنا ہی ہجرت کا جو واقعہ ہے اس کے ساتھ اس کا تعلق تو ہے, لیکن اس سے بڑھ کے اس کی کوئی خاص فضیلت, اس کی زیارت کی یا وہاں جانا یا وہاں سے جا کے مٹی اٹھانا, اس کا تبرک لینا اور اس کی زیارت خاص طور پہ کرنا, یہ ہماری ساری اپنی بناوٹی باتیں ہیں, اس کا دین کے ساتھ کوئی ایسا تعلق نہیں ہے. لوگ یہاں سے جاتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں اور جن لوگوں نے کوشش کی ہے وہ جانتے ہیں کہ وہاں پہاڑ سے نیچے سے اوپر تک جانا کوئی آسان نہیں ہے, بہت مشکل ہے, گھاٹی اونچی ہے. چنانچہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں اوپر چڑھے, انہوں نے راستہ کچھ ہموار کیا, پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سہارا دیا, کچھ آپ ویسے چلے, کچھ ابوبکر صدیق نے آپ کو اپنے کندھے پہ اٹھایا اور اوپر گئے اور غار کے اندر جا کے چھپ گئے. ادھر سے مکے والوں کو جب یہ پتا ہوا انہوں نے دوبارہ اپنی ایمرجنسی میٹنگ کی اور انہوں نے کہا, ابو جہل نے کہا کہ بات سنو, ہمارا جو پہلا منصوبہ تھا وہ تو ہو گیا ہے ناکام, اب یہ ہے کہ یہ دونوں لوگ ابوبکر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں یہاں سے نکل چکے ہیں, ان لوگوں کو پکڑ کے لانا ہے, نکلو سارے کے سارے, جو جس کو جس راستے کا بھی پتہ ہے یہاں سے نکلو, اپنے شاہ سوار اپنے گھوڑے لے کے نکلو اور پکڑ کے لاؤ, جو بھی ان کو لے کے آئے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دونوں کو زندہ لے کے آئے, مار کے لائے, جیسے بھی ہو لے کے آئے, ہر ایک کے بدلے 100 اونٹ میں انعام دوں. اب اس کے لیے تو سارے ان کا ٹھیک ہے جی, اب یہ بہت بڑا انعام ہے, نکلتے. چنانچہ مکے والے نکلے, ڈھونڈتے وہاں پہنچے. اصل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ راستہ چھوڑ دیا تھا جو مکے سے نکل کے سیدھا مدینے کی طرف جاتا تھا, آپ نے وہ راستہ چھوڑ کے دوسرا راستہ مکے کے الٹی سائڈ پہ وہاں سے لیا اور غار ثور میں, لیکن وہ لوگ چلتے چلتے وہاں بھی پہنچے. اور یہ وہ واقعہ ہے کہ جس کا اللہ نے قرآن میں جس کی طرف اشارہ کیا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ اس غار کے اندر چھپے ہوئے ہیں اور وہ لوگ تلاش کرتے کرتے پہاڑ کے اوپر تک گئے ہیں اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, صحیح بخاری کی روایت ہے کہ میں غار کے اندر بیٹھا ان لوگوں کے قدموں کو دیکھ رہا تھا اور میں نے آہستہ سے کہا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر ان میں سے کوئی شخص اپنے پاؤں کے نیچے ایسے کر کے دیکھے تو اس کی نظر ہم پہ پڑ جائے گی. آپ نے فرمایا, ما ظنک باثنین یا ابا بکر اللہ ثالثہما, ابو بکر تیرا کیا خیال ہے ان دو کے بارے میں جن کے ساتھ تیسرا اللہ ذو الجلال والاکرام. اور پھر آپ نے فرمایا, لا تحزن ان اللہ معنا, ابو بکر پریشان نہ ہو, اللہ ہمارے ساتھ, اللہ کی مدد, اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ ہے, ہمیں یہ لوگ نقصان نہیں پہنچا سکتے. چنانچہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل مطمئن ہوا اور اللہ نے قرآن مجید میں اس کا ذکر کیا ہے کہ اللہ تنصروہ فقد نصرہ اللہ اذ اخرجہ الذین کفروا ثانی اثنین اذ ہما فی الغار اذ یقول لصاحبہ لا تحزن ان اللہ معنا, کہ اس وقت کو یاد کرو جب مکے والوں نے میرے پیغمبر کو وہاں سے نکال دیا تھا اور دونوں وہاں سے نکلے تھے اور دونوں غار میں چھپے تھے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صاحب یعنی اپنے ساتھی اپنے صحابی ابو بکر سے کہا تھا لا تحزن ان اللہ معنا. اور یہاں سے یہ بات معلوم ہوئی کہ قرآن مجید کی آیت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابی ہونے کی گواہی دیتی ہے
और जो शख्स अबू बकर को सहाबी मानने को तैयार नहीं वो कुरान की इस आयत का मुनकर है, और इस आयत का इनकार करने की वजह से इमाम मालिक और दूसरे अम्मा कराम का मौकफ है कि ऐसे इंसान का इस्लाम लाखों दावे करे मोतबर नहीं है। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु को कुरान की आयत कहती है कि वो साहिब है, सहाबी है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथी। चुनाचे अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रातें 3 दिन रातें आप वहां गारे सौर में रहे, और अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु पीछे से ये काम करके गए थे क्योंकि पहले जहन में था कि हमने ऐसे सफर इख्तियार करना है। आपने अपने गुलाम आमिर बिन फुहैरा से कहा था कि तूने दिन भर बकरियां चरानी हैं और रात के वक्त जब अंधेरा हो जाए तो गारे सौर में, जो मक्का से मैंने जिक्र किया है कि 5 मील के फासले पे था, तुमने वहां बकरियों का दूध लेके वहां पहुंचा करना है, और 3 दिन तक यही खुराक थी। चुनाचे वो हर शाम को वहां आता और आके कुछ बतला भी दिया करता था कि मक्के में हालात क्या हैं। और दूसरे अब्दुल्लाह बिन अबी बकर यानी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे, वो भी रात के वक्त बसौकात आते और गार में आके आपको तला दिया करते थे। चुनाचे मक्के वाले जब थक हार के बैठ गए 3 दिन के बाद कि अब कुछ मिलने वाला नहीं है, तो उसके बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वादे के